नमस्कार। जय जगन्नाथ। मु पद्मिनी आपण मानकु स्वागत करछि मोर ओडिया ब्यूटी ब्लॉग चैनल रे। तेबे दर्शक बंधु एबे हमर चलछि शीत दिन रे हमकु पीवा दरकार काढ़ा। तो ये काढ़ा पीले निश्चित भाव में आपंकर जदि मुंड बिंधुव बा काश हो जर हो कफ बहुत बढ़ी जाइए नाकरू सिंगाणी बाहर नाकरू बहुत जोर रे पानी भाया झरुव ताले काढ़ा को पीदेले निश्चित भाव में सब ठीक हो केवल 5 मिनिट रे। तो चलते से काढ़ा बनवा से 2 ग्लास पानी गोटे पात्र बसई देती गरम हाँपाई पानी जिते फुटा आरंभ हम आम से सब इनग्रेडिएंट्स ऐड करवा जमीक नहीं तुलसी पत्र लेंबू अदा लवंग गुजराती अलैच डालचीनी हलदी तेजपत्र चापत्ती गोलमरीच गुंड आमर गुड़। तेरे गोलमरीच को गुंड करवा अदा को घषा सहित डालचीनी को गोटा भी पकई हम ना आपड़ जब चाहते गुंड करें। तो प्रथम मुझे पकई दूसरी आमर तुलसी पत्र ठंडा काढ़ी थाए सीटा अच्छी एंटी बैक्टेरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज जहाँकि आम स्वास्थ्य पक्ष हितकर। ता सहित ये अदा ऐड कर दूसरी अदा आमर जदि आपंकर पेट बंफाऊ काश हो ठीक कर भल भाव में हजम शक्ति बढ़ेब हजम कर। तेजपत्र ठंडा काटी थाए कफ वाला लोक को तेजपत्र पानी पीले कफ भल भाव में क्लीयर हो जाए। आमर जो तुलसी पत्र से एंटीबैक्टेरियल प्रॉपर्टी रही जहाँकि जदि किसी आपंकर इन्फेक्शन टाइप जर हो काश हो से ठीक कर। अदा को ये मुझे घसिकी पकईदेली तुलसी पत्र पकई तेजपत्र पकई देती से धीरे धीरे फुटुची लो फ्लेम रे अच्छी। एथर मुझे गोलमरीच को गुंड करके ऐड कर दूसरी आप चाहिए पाउडर ऐड करपारती। लवंग अलैच और गोलमरीच को मु एक संगे छेचिकी एठी ऐड करदेवी। तेरे दर्शक बंधु यहाँ आमर तो ये मुझे डालचीनी भी ऐड कर दूसरी छेचिकी पकईदे भल हम से भल भाव में तार फ्लेवर ऐड हम गुडनेस आसो। तो यहाँ आमर बहुत पुरातन काल आम या प्रयोग कर पी आसचु जोटा कि बहुत भल भाव में कम करए माने मेडिसिन ठू ये बहुत भल कम करए यार साइड इफेक्ट न थाए मेडिसिन साइड इफेक्ट थाए तेणुक जदि या आम पीकी आमर स्वास्थ्य को भल रखा पारा ताले कहीं पीबानी। तो ये नहीं मुझे खंड हलदी या छेचिकी गुंड करदेवी ना आप चाहिए कंचा हलदी ऐड करपारती ना हलदी गुंड ऐड करपारती। तो एथर लो फ्लेम में भल भाव में फुटिया दबा भल भाव में मिक्स करके छाड़देव फुटियापाई से जिते फुटब तार गुडनेस पानी रे आसो से पानी रे से चारे तो पीले जाइए आम से कम आसो स्वास्थ्य पक्ष हितकर हम। तो देखिए बहुत फुटला 5-10 मिनट फुटला एथर आम तार अलग सब इनग्रेडिएंट्स ऐड करवा। जो छेचिकी रखी थी हलदी ऐड कर दूसरी हलदी को बेसी फुटेले पिता लगे संभावना थाए तेणुक हलदी को लास्ट ऐड करेंगे। और गुड़ को ऐड कर दूसरी तो चीनी न देकी गुड़ देले भल गुड़ आम देह पक्ष हितकर तेणुक मुझे गुड़ ऐड करी आप चाहूे वेट लॉस करने से समय आपको पी पारे पानी को आपंकर वेट लॉस भी करें कहीं अदा पड़ी सहित सिनामन बा आमर जो डालचीनी पड़ी डालचीनी आम वेट लॉस कर साहाय्य करे से आम हेल्थ को ठीक रखे डाइजेशन पावर को इम्प्रूव करए तेणुक ये वेट लॉस रे भी आपंकर काम आसो जदि कंटिन्यूअसली या पीबे निश्चित भाव में आपंकर जो फैटा से धीरे धीरे तरली जीव आपंकर वेट लॉस हम। तो एथर 5-10 मिनट आहरी फुटिला। तेज दर्शक बंधु यहाँ आपड़ बड़ लोक पीछे ताहले चापत्ती ऐड करेंगे चा देते चापत्ती ऐड करते कौन हो कि पीवाई भल लगे। जदि छोट छुआ को दौरान ताले चापत्ती बिल्कुल भी ऐड करेंगे बिना चापत्ती एमती आप डायरेक्ट छाणी दे पारे। आदि बड़ लोक पीछे ताले चापत्ती टी ऐड करदे आमको पीवाई भल लगी था ना चार भी टेस्ट आमर काढ़ार भी कम आसो। तो एथर काढ़ा फुटीगला बहुत भल भाव में पानी अधारू अधा हो तो देखिपे एथर आम छाकी नवा भल भाव में कौन कप्रे आप 2-3 जन को पी पारे जिते चाहिए हल्का उषुम करके पी पारे। तेज दर्शक बंधु आपको पीले निश्चित भाव में जदि आपंकर बहुत पुराना ठंडा हो काश हो कफ हो निश्चित को रिड्यूस ठीक कर सहित जदि एवं कोरोना टाइम आपको पीऊे आ कोरोना पेसेंट रिकवर करते तेणुक ये बहुत हेल्दी निश्चय आपको संध्या बेलिया सका पींतु थे हेले भी निश्चय पींतु। तो ये चिपुड़ी देवा 2-3 ड्रप लेंबू रस जोटा कि आम विटामिन सी रे कम करए लेंबू रस पीके चिपुड़ी आम पीवा।
तेबे बिना टंका खर्च करके आपण पुराणा काश कफ थंडा को भल करेंगे ये काढ़ा द्वारा। तो एथर लेंबू रस को एड कर दूचे और गरमा गरम सिप सिप करके पीनेमा। तेज दर्शक बंधु ये वीडियो आशा करते आपको भल लगे। वीडियो भल लगे लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो देखते बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय जगन्नाथ।